मैं जल्दी जल्दी मशीन चलाकर ऊपर चला जाता हूँ। अरे बाप रे, ये क्या हो गया? मैं तो दोबारा नीचे आ गया। अरे जानू, तुम मुझे अपनी चार्जिंग दे दो। अच्छा ठीक है जानू, ये लो चार्जिंग। अरे वाह, मेरी मशीन तो पूरी चार्ज हो गई। चलो अब मैं ऊपर चलता हूँ। अरे यार, मैं तो बच गया। जानू मेरी मदद करो, मेरी चार्जिंग खत्म हो गई। अरे यार, ये नालायक लड़की, एक काम करता हूँ, इसे एक सोने का सिक्का दे देता हूँ। अरे बाप रे, इस सिक्के से तो थोड़ी सी चार्जिंग हुई है, कोई मुझे बचाओ। चलो अब मैं यहाँ से चलता हूँ। अरे बाप रे, बिजली मेरे ऊपर गिर गई और मैं मर गया। अरे पैसों की बोरी, चलो मैं इन पैसों से चार्जिंग खरीद लेती हूँ। मेरी मशीन तो पूरी चार्ज हो गई। चलो अब मैं ऊपर चलती हूँ। अरे बाप रे, मैं तो बच गई।